अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो आप लोगों के वास्ते ज़बरदस्त चप्पलों का स्पॉट ढूंढ के निकाला है भाई। देख सकते हैं आप लोग, लेडीज़ और बच्चों के सबके चप्पल हैं भाई, जेंट्स के भी है। एकदम ज़बरदस्त है भाई। शादियाँ में पहन के तो पूछना कहाँ से लाए भाई बोल के। तो देखिए जेंट्स के भी चप्पल हैं भाई, कम से कम रेट में 250 रुपये में है। लेडीज़ की सैंडल लेंगे तो 300 रुपये में मिलेंगे आपको, ज़बरदस्त क्वालिटी की है भाई। तो जाओ आप लोग जाके लूट ले सकते हैं आप लोग। ज़बरदस्त ऑफर हैं, देख सकते हैं आप लोग, एकदम ब्रांडेड शूज़ है भाई। तो जाइए लूट लीजिए, ऑफर का माल है भाई, ज़बरदस्त है इसका। तो भाई लोकेशन है, देखो भाई, इंजन बोली AK फिटनेस के थोड़ा आगे जाते हैं, राइट साइड में दिख जाती है जो ओट्टापल्ली की रोड है भाई। देखो ज़बरदस्त ऑफर है, जाके लूट लो भाई और तुम्हारे भाई को फॉलो भी कर।